हाँ जी दोस्तों, फिर स्पीकिंग का स्कोर इंप्रूव करिए। अज का वीडियो तुहाडे सारिਆਂ ਲਈ बहुत इंपॉर्टेंट है तो अज का वीडियो देखने तो बाद कल जदों तुसीं स्पीकिंग की अपनी किसी नाल प्रैक्टिस कर रहे होवोगे, अपने किसी टीचर नूं सुना रहे होवोगे अपने आंसरस, वो कहणगे भाई आ जादू कित्थों हो गया। कहने का मतलब ये आ कि तुसी डेफिनेटली अपनी स्पीकिंग दे विच स्कोर की इंप्रूवमेंट जरूर देखोगे। ये सिर्फ तो सिर्फ काहदे नाल हो सकता कि जे तुसी कुछ वर्ड्स का ही ध्यान रख लो जिन्होंने कनैक्टर्स किया जाता है। ज़्यादातर स्टूडेंट्स नूं तुसी प्रैक्टिस करते देखो या बोलते देखो, तुसी ते मैं आपां सारे इक्को जिहे हुंदे आ। ਜਿਹੜੇ कुछ वर्ड्स की सानू आदत हुंदी है असी उन्हां नूं रिपीटेटिवली यूज़ करते रहने हैं। सब तो कॉमनली या बार बार यूज़ होने वाला वर्ड है डेफिनेटली। डू यू लाइक टू स्पेंड टाइम वॉचिंग मूवीज? डेफिनेटली। डू यू लाइक टू स्पेंड योर फ्री टाइम विद योर फैमिली? डेफिनेटली। व्हाट डू यू डू व्हेन यू आर बोर्ड? आई डेफिनेटली। सो कम आउट ऑफ दिस। असी बार बार इको कनैक्टर का इस्तेमाल नहीं करना तो ओवर यूज़ हो गए या हो रहे कनैक्टर्स नूं भी असी अवॉइड करना, क्योंकि आयल्स सानू देंदा है अनकॉमन वोकैबलरी यूज़ करन ते स्कोर। वैल मैं तुहानूं ये नहीं कहांगा कि आप बहुत औखे औखे वर्ड करन लगे, बस असीं इदां दे वर्ड्स यूज़ करांगे जिहड़े आम स्टूडेंट यूज़ करते ही नहीं है। कुछ वर्ड्स जिहड़े मैं तुहानूं कहूँगा कि तुहानूं यूज़ करने चाहिए, खास तौर पर एग्जामिनर जो पार्ट 1 कोई क्वेश्चन पूछा जाता है, ज़्यादातर क्वेश्चन जो तुहाडे पर्सनल लाइफ दे नाल जुड़े होंदे ने, तां तुसीं टू बी वेरी ऑनेस्ट या ऑनेस्टली स्पीकिंग या फ्रैंकली स्पीकिंग जरूर इस्तेमाल कर सकते हो। डू यू स्टिल प्ले द गेम्स दैट यू प्लेड व्हेन यू वर एट अ स्कूल? मतलब जो तुसीं अपने स्कूल टाइम च मतलब स्कूल जाते सी कि वो वाले गेम्स अजे भी खेडते हो? फ्रैंकली स्पीकिंग, इन माई स्कूल डेज आई प्लेड क्रिकेट एज आई वॉज द मैंबर ऑफ द स्कूल क्रिकेट टीम, but these days I do not get time to play this game, so I play badminton in the evening with my sister। देखिया, सो इत्थे फ्रैंकली स्पीकिंग आ एक ऑनेस्टली स्पीकिंग या खुल के मैं दसा तो मैं वो गेमां खेडदा ही नहीं हाँ। सो ये जिहड़े कनैक्टर्स हुंदे ने, तुहाडी जिहड़ी स्टार्ट ऑफ द क्वेश्चन है उन्हें बहुत इंटरस्टिंग बनाते हैं। वैल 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 कम ऑन, इन्हां दे इस्तेमाल नूं बंद करो। जेकर बोलना भी है तो बड़े इंटरस्टिंग तरीके नाल प्रेजेंट करया करो। वेल लेट मी टेल यू ऑनेस्टली, ये भी एक तरीका कहण दा। वेल इफ it's about watching TV, I do not spend too much time. Well, when it comes to watching movies in cinema, I prefer to avoid because it is very expensive for me। उन्हां वर्ड्स नूं ही तुसीं थोड़े अलग अंदाज दे नाल प्रेजेंट कर रहे हो ते असी बस अज यही सीखना कि कुछ ऐसे वर्ड्स जिहड़े सानू अपनी स्पीच नूं थोड़ा बेटर प्रेजेंट करन च हेल्प कर देन। खास तौर पर मैं गल करूँगा जदों इस्तेमाल करते हैं आप डेफिनेटली। तो पहली गल तो इहदी प्रोनंसीएशन की बड़ी वड्डी मिसटेक आ। इट्स डेफिनेटली ना कि डेफिनेटली। डेफिनेटली या डेफिनेटली आप उदों यूज़ करते हैं जो कोई चीज़ बिल्कुल पक्की आ। Do you like to celebrate your birthday? Definitely, I always celebrate my birthday. Do you do anything to save the environment? Certainly, I do something. For example, I plant a tree. I avoid making use of my motor vehicle. I prefer to use bicycle. So, इत्थे totally यूज़ करो, इत्थे certainly यूज़ करो, इत्थे कोशिश करो कि definitely का इस्तेमाल घटाओ या बंद कर दो। प्रोनंसीएशन यदि करेक्ट करो, डेफिनेटली बोलो, तो अगर यदि जगह पर कोई होर वर्ड यूज़ कर सकते हो तो ज़रूर बोलो। इस तो अलावा मैं कहांगा अकॉर्डिंग टू मी, यह भी सब तो ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला तो बिल्कुल गलत वर्ड है, जो कनैक्टर है मैं कहूँगा जो बिल्कुल यूज़ नहीं करना चाहिए। बिकॉज अकॉर्डिंग टू असी किसी के पॉइंट ऑफ व्यू ना कहते हैं कि अकॉर्डिंग टू दिस बुक, अकॉर्डिंग टू माई पेरेंट्स, अपने आप लिए असी कदे भी नहीं कह सकते कि अकॉर्डिंग टू मी। सो ये ग्रामैटिकली ही रॉन्ग है, इनू यूज़ करना ही नहीं चाहिए। सो इहदी जगह तुसीं बहुत अच्छे अच्छे कनैक्टर्स यूज़ कर सकते हो, जिमें फॉर एग्जाम्पल आप कह सकते हैं इन माई परसैप्शन, what I perceive, to my mind, I guess, according to the study or according to the research,
ਸੋ ਇਹ ਕੁਝ ਐਸੇ ਕਨੈਕਟਰਸ ਹੈਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਐਂਡ ਦੈਨ ਆਫ ਕੋਰਸ ਜਦੋਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਫਿਊਚਰ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਕੁਐਸਚਨਸ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ well it's hard to predict future but still I believe ਜਿਵੇਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਕਿ ਲੋਕ ਫੇਸ ਟੂ ਫੇਸ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ well it's hard to predict future but I think it will be a very rare phenomena ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਲੋਕ ਹੋਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਕਰਨਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਵੀ ਤਾਂ ਰੋਜ਼ ਮਿਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਆਪਾਂ ਫੇਸ ਟੂ ਫੇਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆਈ ਗੈਸ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਟਸ ਐਨ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਕੁਐਸਚਨ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਡਿਫਿਕਲਟ ਕੁਐਸਚਨ ਫॉर मी टू ਆਂਸਰ। ਦੇਖੋ ਫॉर एग्जांपल ਕਵੇ ਹੂ ਯੂ ਲਾਈਕ ਮੋਸਟ ਇਨ योर ਫੈਮਿਲੀ, योर फादर और योर मदर। ਕਿੰਨਾ ਔਖਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕੁਐਸਚਨ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਕਿੱਥੋਂ ਦਈਏ। ਸੋ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਵੈਲ ਇਟਸ ਅ ਵੈਰੀ ਡਿਫਿਕਲਟ ਕੁਐਸਚਨ ਫॉर मी टू ਆਂਸਰ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁਝ ਹੋਰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਕਨੈਕਟਰਸ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਲਿਸਟ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਪਲੀਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਨ ਕਿੱਦਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਇੱਕ ਸੈਂਟੈਂਸ ਸ਼ਾਰਟ ਬਣਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਮੈਂਟ ਸੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ। ਆਈ ਵੁੱਡ ਰੀਅਲੀ ਅਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਦੈਟ ਐਂਡ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰੀ ਉਮੀਦ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਕਨੈਕਟਰਸ ਦਾ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨ ਦੇ ਟਾਈਮ ਜ਼ਰੂਰ ਧਿਆਨ ਰੱਖੋਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹੀ ਕਨੈਕਟਰਸ ਤੁਹਾਨੂੰ 0.5 ਬੈਂਡ ਜਾਂ 1 ਬੈਂਡ ਜੰਪ ਦਿਵਾਉਣ 'ਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਵੀਡੀਓਜ਼ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਆਪਣੇ ਨਵੇਂ ਪੰਜਾਬੀ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਆਇਲਸ ਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਵਿਦ ਯੋਰ ਫੇਵਰੇਟ ਰਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ। ਇਹਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰੋ, ਇਹਨੂੰ ਗਰੋ ਕਰਨ 'ਚ ਹੈਲਪ ਕਰੋ ਤੇ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ।